बदला तो बुनियादी यही का मामला है तो फिर हम क्यों पकड़ जाएंगे सजा क्यों होगी मिसाल बुजुर्गो ने एक बड़ी कमाल दी हुई है कि आपके घर में एक शानदार गुलदान है उस गुल गोल्ड प्लेटेड है आपके बाप दादा का चला आ रहा है, आप उसके कहते है यार फूल लगा के लेके और नौकर को नौकर लेके आता है आप अपनी कोनी ऐसे हिला रहे होते हैं अचानक आपकी कोनी लगती है और गुलदान टूट जाता है तो अमूमन फौरी तौर पे माफी कौन मांगता है नौकर मांगता है कभी मालिक ने कहा मेरी गलती हो गई और अगर नौकर ये कह दे कि अपनी कोनी ठीक रखो तो आप पहला काम करते हैं भाईजान अपना तो हिसाब करो ना मैं किसी और नौकर को ले लूंगा तो बुनियादी तौर पर मामला सरेंडर का है और दूसरा मामला यह है कि आपकी नीयत खालस हो कि आपने गुनाह नहीं करना हो जाए तो फॉरी सरेंडर है और सरेंडर की ही सारी ताकत है और क्योंकि अल्लाह ने आपको आपको मारने मारने के लिए दुनिया बनाई नहीं हुई अल्लाह कहता है कि नहीं मेरी तरफ यार मेरी तरफ आ जाओ मेरी तरफ आ जाओ मेरी तरफ आ जाओ बल्कि सबसे खूबसूरत बात है कि अल्लाह ने एक जगह हसरत से कुछ फिक्रे बोले यूनस में कि कोई और कॉम यूनस की तरह की कॉम क्यों नहीं हो जाती कि सारे के सारे सजदे में गिर गए और फिर हमने उनको जिंदगी से लुत्फ उठाने के लिए मजीद मौाक दे दिए लुत्फ उठाने का लफा फिफ्थ जनरेशन ऑफ वार क्या है नौजवान फिफ्थ जनरेशन वार को पूरा इतना बड़ा एक्सप्लेन तो किया है कि फिफ्थ जनरेशन वॉर तो है कि आप अपने दिमाग के खुलियों में यह सोचें कि आप इस माशरे से ताल्लुक ही नहीं रखते और ये माशा जो है इंतहाई बेकार नकारा सा है और इस माशे से हजार दर्जा बेहतर बहुत सारे माशरे हैं सबसे बड़ी बात पता क्या है कि यूरोप से जो लोग यहाँ आते हैं या जो लोग यहाँ से यूरोप गए हुए हैं कभी यूरोप की हिलात आपके सामने राजे नहीं करते आप, आप लाहौर में किसी ले आए ना गोरे को कह पाकिस्तान तो बहुत अच्छा है इसलिए आप भी जब जाते हैं ना कहीं तो कहते यूरोप तो बहुत अच्छा है लेकिन आपको ये नहीं मैं मजदार बात बताऊं आपसे सबसे बड़ा हमला पता किस बात का हुआ है वो है आपसे टर्मोनोलॉजी को छीना गया आपकी मैं एक जगह तकरीर कर रहा था कहीं बाहर यूनिवर्सिटी में तो मैंने फंडामेंटल ह्यूमन राइट पर तकरीर थी तो मैंने कहा कि देर इज क्रो कॉन्सेप्ट ऑफ फंडामेंटल ह्यूमन राइट इन इस्लाम इस्लाम में बुनियादी इंसानी हकूक का कोई तस्वर नहीं है वो एकदम घबराए बड़ा मौलवी है ऐसे ही बात करेगा मैंने कहा मसला यह है कि आपने 1945 में एक चार्टर बनाया था ह्यूमन राइट्स का कि एक बंदा पैदा होगा उसको पैदाश पे, उसको नाम का हक है उसको डोमिसाइल का हक है नेशनैलिटी का हक है खाने का हक है पीने का हक है बीमारी के अंदर सेहत के अंदर दवाई का हक है इन सारी चीजों का हक आपने को 49 नाइन हकूक लिखे उन हकूक के तहत अगर पांच लाख बूढ़े दुनिया में बेहतरीन किसी मुल्क के अंदर शानदार ओल्ड एज होम में रहते हैं कि जिस ओल्ड एज होम के अंदर उनको रेक्रिएशन फैसिलिटी मुयसर है उनको उनको नर्सिंग केयर मुयसर है उनको साइकोलॉजिकल हेल्प मुयसर है उनको न्यूट्रिशन आता है जो उनको खाने खिलाता है उनको एक्सरसाइज करवाई जाती है उनको मालशिया भी आ जाता है हर चीज़ मिलती है जो घर में नहीं मुयसर हो सकती तो अकॉर्डिंग टू द स्टैंडर्ड्स ऑफ फंडामेंटल ह्यूमन राइट इंसानी हकूक़ के मैारा के मुताबिक वो दुनिया का बेहतरीन मुल्क है लेकिन मेरा अल्लाह उन पाँच लाख घरों पर लानत भेजता है जहाँ से वो बूढ़े हिजरत करके ओल्ड एज होम में जाते हैं इस्लाम रिश्ते से हक हाँ रिटर्नमेंट करता है तुम्हारे बाप का जो हक हाँ है तुम्हारी मां का जी हक हाँ है तुम्हारी बीवी का जी हक हाँ है तुम्हारी बेटी का जी हक हाँ है तुम्हारे बेटे का जो हक हाँ है तुम्हारे पड़ोसी का जो हक हाँ है और फिर तुम्हारी कौम का जो हक हाँ है न्यूक्लियस ऑफ फैमिली नहीं तोड़ता तो बुनियादी तौर पर मकसद यह है कि जब आप हकूकल इबाद कहते हैं तो अल्लाह कहता है मेरे बंदे का हक आपके बॉस का चपरासी दरवाजे पर आके खड़ा हो जाए आपके हाथ पांव फूल जाएंगे लेकिन फकीर आया के खड़ा होता है आपके हाथ पाओ नहीं भूलते क्योंकि हमने उसको बंदा समझा ही नहीं हुआ हमने उसको अल्लाह का इबाद मेरे बंदों का हक है तुम पर हक्कुल महरूम